बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मौजूद नाज़रीन, आपका दोस्त साकिब अंसारी वर्ड से मुखातिब हूँ और आपसे दरख्वास्त करूँगा बात करने से पहले कि आप मेरे चैनल अंसारी वर्ड्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि आपको मेरी हर आने वाली मालूमाती वीडियोस मिलती रहे। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी इस वीडियो के अंदर आपको ग्रे अफ्रीकन पैरट्स के चिक्स या बच्चे कह लें, इनको आपको नज़र आ रहे हैं। इनको किस तरीके से हैंड फिट कराया जाता है, ये तकरीबन 2 से 3 हफ्ते या महीने के बच्चे हैं। तो ये हमारे दोस्त के पास थे, तो उन्होंने उनसे उनसे उनके पास हमने ये वीडियो बनाई थी। तो मैंने सोचा कि आपको अपने अफ्रीकन पैरट्स के बच्चे दिखाए जाएँ कि ये किस तरह छोटे होते हैं, और ये इससे भी छोटे होते हैं, ये भी थोड़े बड़े हो गए हैं। तो इनके अभी ये पर थोड़े बहुत पर वगैरह निकल आए हैं, तो अभी ये हेड फीड के काबिल हैं। आप इसको जैसा चाहे ट्रेन कर सकते हैं और हैंड टेम कर सकते हैं। तो और ये अफ्रीकन पैरट के अंदर एक ख़ासियत होती है कि इनमें सोचने और समझने की सलाहियत ज़्यादा होती है। अगर आप इसको जैसा जो चीज़ें सिखाएंगे ये वही चीज़ें बोलेगा और वही चीज़ें याद करेगा। तो अफ्रीकन पैरट लोग ज़्यादा पाल पसंद भी करते हैं और पालते भी हैं, और ये हैंड टेम भी बड़ी आसानी से हो जाता है। तो इन पे मेहनत करने का फ़ायदा ये होता है कि जैसा जो चीज़ आप इनको सिखाएंगे ये वैसा ही करेंगे। तो ये देख रहे हैं आप 3-4 बच्चे हैं, ये अफ्रीकन पैरट है और ये 3 से 4 बच्चे ही निकलते हैं। तो जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं माशाल्लाह खूबसूरत बच्चे हैं और एक्टिव बच्चे हैं। तो मैंने सोचा कि आज आपके लिए, अपने दोस्तों और मौजूद नाज़रीन के लिए वीडियो बनाऊँ अफ्रीकन पैरट के ऊपर, पैरट के चीफ बच्चों के ऊपर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये बच्चे बच्चों को दिखा रहे हैं कि हेड फिट किस तरीके से कराई जाती है, यानी कि इनको इसी तरीके से पाला जाता है। और फिर जब ये बड़े हो जाते हैं तो ज़ाहिर बात है फिर इनको जो आप मर्ज़ी अपनी खिलाओ। तो अब आपसे दरख्वास्त करूँगा मौजूद नाज़रीन कि हम आपके लिए ऐसी हर परिंदों, बर्ड्स, एनिमल्स की वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। आप अंसारी बर्ड्स को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो मिलती रहे।